दोस्तों ये पलंग के पैर हैं, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। अभी हम इनकी घिसाई करेंगे और इनको बढ़िया साफ़ सफाई करके इनको साइज में बनाएंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हो, ये पलंग के पैर पहले से खराते हुए हैं, काफ़ी दिनों से रखे हुए थे, तो हमने सोचा इनका पलंग बना लेते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसका पलंग बनेगा दोस्तों। लेकिन ये जो आप देख रहे हो दोस्तों, आप इस वीडियो में जानेंगे कि पलंग को शुरू से अंत तक कैसे तैयार किया जाता है। ठीक, इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों कि हम पैरों की घिसाई कैसे की जाती है, पलंग के पैरों की घिसाई कैसे की जाती है, उन्हें कैसे तैयार किया जाता है। आप ऐसे किसी भी पलंग का पैर तैयार कर सकते हैं। पलंग के 4 पैर होते हैं, जैसे कि आप लोग देख रहे हो, और हम यहाँ से अपनी मशीन से घिसाई स्टार्ट कर रहे हैं। दोस्तों शुरू से अंत तक बने रहिएगा और लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो अच्छा लगे तो।